आपके लिए लेकर आई हूँ चावल और चने की दाल का बहुत ही मज़ेदार और टेस्टी नाश्ते की रेसिपी। वेलकम एवरीवन, आप सबका मेरे चैनल 786 माई शमसून किचन में स्वागत है। आज हम बना रहे हैं बढ़िया सा नाश्ता और ये नाश्ता बहुत ही मज़ेदार, बहुत टेस्टी बनेगा। इसे हम चावल और चने की दाल से मिलकर बनाएंगे। यहाँ पर मैंने लिया है आधा कटोरी चावल और आधा कटोरी चने की दाल, दोनों बराबर मेजरमेंट में लिए और दोनों को अच्छी तरह से साफ करके धो लिया और रात भर के लिए मैंने भिगो कर रख दिया था। देखिए सुबह इसका जो पानी है मैंने अच्छी तरह से निथार लिया है, इसे एक दो बार धो भी लिया था और बढ़िया सी ये सॉफ्ट हो गई है। आप देख पा रहे होंगे चने की दाल और चावल को मैंने एक साथ भिगो दिया था। अब इसे हम पीसेंगे, तो इसके लिए हम ले लेंगे एक मिक्सी का जार और इसमें हम ये चावल और चने की दाल एक साथ पूरी पलट लेंगे और इसे बारीक फाइन पीसेंगे। अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे। यहाँ पर मैं 3 से 4 टीस्पून इसमें पानी ऐड कर दूंगी और इसको हम फाइन पीस लेते हैं। देखिए मैंने इसे पीस लिया है और ये अभी मोटा मोटा पिसा हुआ है, तो इसमें हम थोड़ा पानी और ऐड करेंगे और इसे पीसेंगे। तो यहाँ पर मैंने 3 से 4 टीस्पून पानी इसमें और डाल दिया है और इसे हम पीस लेते हैं। मैंने इसे मिक्सी में बारीक पीस लिया है। इसे हम डायरेक्ट ही बाउल में पलट कर देख लेंगे। मैं डाल रही हूँ और देखिए कितना अच्छा गिर रहा है। ये कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। थोड़ा सा पानी मैंने मिक्सी के जार में डाल दिया है और इसे अच्छे से इसे मिला खोल लेंगे और ये पानी डाल देंगे। 1 से 2 टीस्पून के करीब मैंने पानी लिया है, ज़्यादा नहीं लेना है। और इसे हम कर देंगे अच्छे से मिक्स। और अब आप इसकी जो कंसिस्टेंसी देख लें, ये जो कंसिस्टेंसी होती है बेटर की, बिल्कुल डोसे के बेटर की तरह होना चाहिए। ये देखिए। अब इसमें हम डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक, बेकिंग सोडा 1/4 टीस्पून। इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। पहले बेटर की कंसिस्टेंसी आप देखिए गाढ़ा है, तो इसमें हम पानी डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। ये अच्छे से मिक्स हो गया है और अब बढ़ते हैं हम नाश्ता बनाने के अगले स्टेप की तरफ। गैस चूल्हा ऑन करेंगे, इस पर एक नॉन स्टिक तवा रखकर गर्म करेंगे। इस पर हम डाल देंगे 1 टीस्पून तेल और इसे अच्छे से फैला देंगे। तवे पर स्प्रेड कर देना है। बहुत कम तेल में इस नाश्ते को हम बनाएंगे। एक्सेस तेल हो अगर आप तवे पे से पोंछ लीजिए। और अब इसमें हम डालेंगे 1 चम्मच भर के बेटर। तो 1 चम्मच बना लें, इससे नाप कर बेटर डालेंगे तो एक सा हमारा नाश्ता बनेगा और इसे अच्छे से हम तवे के ऊपर फैला देंगे। अब यहाँ पर मैं ले रही हूँ हरी मिर्च, लाल मिर्च और हरा धनिया बारीक बारीक चॉप करके। थोड़ा सा हरी मिर्च वगैरह इस पर स्प्रिंकल कर देंगे, थोड़ी सी लाल मिर्च, थोड़ा सा धनिया। 3 मिनट के लिए धीमी आंच पर इसे पकने दीजिए, फिर इसे पलट दीजिए और दूसरी साइड से भी इसे 2 से 3 मिनट के लिए धीमी आंच पर पका लीजिए। इसके दूसरी साइड हमें तेल वगैरह लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बस एक बार तेल तवे पर अच्छे से लगा लीजिए और बहुत ही हेल्दी और बहुत मज़ेदार टेस्टी नाश्ता बन करके तैयार हो गया है। इसे हम निकाल लेंगे प्लेट में। बाकी के सारे भी इसी तरीके से बनाकर तैयार करेंगे। एक और आपको बना करके दिखा देती हूँ। देखिए सुबह की भाग दौड़ में आपको अगर जल्दी है, बेटर आप एक दिन पहले बनाकर फ्रीज में रख सकते हैं। दूसरे दिन सुबह मॉर्निंग में आप जल्दी इस नाश्ते को बना सकते हैं। बच्चों के टिफ़िन में रख सकते हैं और लंच बॉक्स में भी रख सकते हैं। बहुत ही हेल्दी और मज़े का टेस्टी नाश्ता है। सिर्फ 2 बूंद तेल में बनकर तैयार हो जाता है और इस हेल्दी नाश्ते को आप अपने बच्चे के टिफ़िन में भी दे सकते हैं और लंच बॉक्स में भी आप लेकर जा सकते हैं। बहुत ही हेल्दी और टेस्टी बनते हैं और इसे आप किसी भी तरह की चटनी या फिर टमाटर केचप के साथ गर्मा गर्म सर्व करेंगे तो इसको बहुत ही लाजवाब पाएंगे, सेहत के लिए भी और टेस्ट में भी। तो इसे ट्राई कीजिए और मुझे फीडबैक दीजिएगा कि आपको ये नाश्ता कैसा लगा। नाश्ता पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा।